हेलो साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। तो साथियों, मैं आज आपको एक ऐसी ड्राप के बारे में बताऊंगा कि छोटे बच्चे के लिए बहुत अच्छी लाभदायक है। तो सर्दी खांसी के लिए या फिर बुखार या कुछ ऐसा बहुत अच्छी टेबलेट है। तो साथियों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो बने रहें और लास्ट तक देखें, पूरी जानकारी प्राप्त करें। तो साथियों, आज मैं और ख़तरनाक आज का वीडियो बनाने जा रहा हूं। आपको ऐसा लगेगा कि यार बहुत ख़तरनाक है। तो साथियों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं आपके लिए नए नए वीडियो बनाते रहूँगा और आपका अच्छे से अच्छे और मेडिसिन के बारे में बताऊंगा, दवाई के बारे में। तो साथियों, मैं आपको बहुत ख़तरनाक चीज़ बताने वाला हूं आज। तो मज़ा आ जाएगा आपको भी देखते हुए। और बहुत सारे अगर बच्चे की इलाज करवाने ले गए होंगे तो बहुत सारे डॉक्टर वही टेबलेट ड्राप लिख के देते हैं, सायरप। जो भी डॉक्टर बड़े बड़े डॉक्टर के यहाँ गए होंगे तो वही सायरप लिखेंगे सर्दी खांसी बुखार के लिए। तो देख भी रखे होंगे, उसके लिए मैं पूरा ड्राप बताऊंगा, दवाई बताऊंगा कैसा क्या है, कैसा लेना है, कैसा क्या है, उसमें कौन सी ड्रग्स है और क्या क्या काम करती हैं। तो डॉक्टर तो बताता नहीं है कि ये काम करेगी ये करके, पर मैं पूरा डिटेल में आपको समझाऊँगा। तो साथियों, अगर आप उस बीमारी ऐसा मतलब लक्षण देखते हो तो मतलब बिना डॉक्टर से भी ले सकते हैं। इस पर अधिक से ज़्यादा डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए तो बेहतर रहता है। तो साथियों, मैं अभी आपको उस टेबलेट के बारे में बताऊंगा, ये सायरप के बारे में। तो बने रहे आप मेरे यूट्यूब चैनल पे। कैसा क्या है, कैसी टेबलेट है, कैसी सायरप है, उसके बारे में बताऊंगा मैं अभी आगे। हाँ तो साथियों, ये सायरप आपके सामने रख दिया हूँ मैं। ड्राई सायरप लिखा हुआ है नीचे, क्लेवम नाम है इसका। और इसका बहुत ख़तरनाक है, ये एल्केम कंपनी की है। और ये क्या क्या काम करती है वो पूरे मैं डिटेल में आपको समझा दूँगा। तो अभी आप सायरप देख सकते हैं, ये ड्राप है, लिखा हुआ है क्लेवम ड्राई सायरप लिखा है। ये आपके सामने क्लेवम ड्राई सायरप लिखा हुआ है। तो बहुत अच्छी है। इसके कंटेंट भी बताऊंगा मैं और क्या क्या करेगी ये भी बताऊंगा, कौन सी ड्रग। तो ये इसमें ये ड्रग से मिला हुआ है ओमोक्सिलिन एंड पोटेशियम क्लेवोनेट ओरल सस्पेंशन। मतलब ये ओमोक्सिलिन मतलब होता है, आपको मैं पीछे से ये ड्रग से पूरा बताऊंगा कि कौन सी ड्रग्स कितनी mg में मिली हुई है। तो साथियों, बने रहें। ये ओमोक्सिलिन 125 mg है और क्लेवोलिसिन एसिड 31 mg मिली हुई है। तो क्लेवोलेसिनेट और ये पोटेशियम ने सभी मिला हुआ है। किसी को पोटेशियम की कमी रहती है बच्चे के लिए, तो छोटे बच्चे के लिए बहुत असरदायक है। तो मैं आपको अभी ये सायरप खोल के बताऊंगा कि कैसी है इसमें। तो साथियों, बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल पे। ये है सायरप, जिसमें ये दवाई सूखी है, इसमें पानी मिलाने का रहता है। तो ये और ये पानी है, इसमें ये मिला के न दोनों डाल सकते हैं। ये पूरा पानी इसमें मिलाया जाता है, फिर बाद में अच्छे से हिला के दवाई बन जाती है, तो ये दवाई ले सकते हैं। तो बहुत अच्छी है। अगर आप बच्चे को सर्दी खांसी या बुखार है तो तुरंत लीजिए और तुरंत असरदायक हो जाएगी। तो साथियों, अच्छे से आप मैं बता दिया हूँ आपको कि कैसा लेना है क्या है। तो ये ml तो डॉक्टर ने ही लिखा रहता है कि 5 महीने का बच्चे को कितनी देना है और 4 महीने के बच्चे को कितनी देना है, 1 साल के बच्चे को कितनी देना है।
कम से कम 5 साल तक दे सकते हैं इसको, 3 महीने से 4 महीने, 5 महीने से 5 साल तक। तो ये 30 ml वो पानी है और 5 ग्राम वो दवाई है, मतलब कुल मिला के 35 ml की हो जाती है। तो इसमें बहुत अच्छी है, एल्केम कंपनी की है, ये एल्केम लिखा हुआ है, और क्लेवन अमोक्सिलिन एंड पोटेशियम बहुत अच्छी है। तो साथियों ये ज़्यादा सस्ती तो नहीं बोल सकते, 67 रुपये की है, तो बहुत अच्छी है। अगर आप मेरे दोनों ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको अच्छा से लगा है तो अगर 1 साल का बच्चा है तो 5 ml मतलब आधा ढक्कन दे सकते हैं, और उससे 5 महीने 6 महीने का रहे तो वो बूंद बूंद का ड्राप रहता है, 1 बूंद 2 बूंद, जो 3 बूंद तक देने का रहता है 6 महीने तक बच्चे के लिए। तो बहुत अच्छी है। अगर आप मेरी इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि और मुझे भी अच्छे इंटरेस्ट आए कि अच्छे वीडियो बनाओ। तो साथियों मेरे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक और सब्सक्राइब करें।